I'm राज। सो मेरा बाइक का किसी ने छेड़खानी किया था, अगला वीडियो में आप देख सकते हो। तो हम इतना ही बता रहे हैं, किसी का कार से कभी छेड़खानी मत करना, क्योंकि हम लोग जान दे नहीं सकते तो क्यों लेंगे। सही बोला ना। जय हिंद। खुद अच्छा रहो, सबको अच्छा रहने दो। मेरा जो बैकलाइट का साइड में जो इंडिकेटर होता है, मेरा बायां इंडिकेटर किसी ने जानबूझकर वायर से काट करके तोड़ के फिर घुसा के रख दिया था। तो मेरा पीछे से एक गाड़ी मेरे को ठोक ही देता, बट मैं बच गया। सो फ्रेंड्स, प्लीज़ किसी का जान से मत लो, क्योंकि हम लोग जान नहीं दे सकते, ठीक है। ये ऊपर वाला का दिया हुआ जान है। तो प्लीज़ किसी का साथ ऐसा बर्ताव मत करो, कोई भी। मेरे को बहुत बोलने में खराबी लग रहा है, लेकिन बता रहा हूँ, प्लीज़ ऐसा मत, गंदी चीज़ मत सोचो। बाय, जय हिंद। Oh no, sit. Body, big body.